कि ये है चिंटू और ये है इनका प्यारा सा घर। और ये क्या, इतने सारे एनिमल्स, इन्होंने तो इनको घेर रखा है। हमें इनसे इनको बचाना पड़ेगा। और इनका रखवाला कहाँ है? अरे रखवाले, नीचे देखो कितने सारे एनिमल्स आ चुके हैं। यहाँ पे वाइट शीप, हॉर्स, काव काव और ब्लैक शीप। अरे इनसे तो इनको बचाना पड़ेगा। चलो रखवाले, तुम्हारी जरूरत पड़ेगी। ये देखो, अरे वाह, रखवाला तो नीचे आ चुका है इन सभी एनिमल्स को सबक सिखाने के लिए। पर रखवाले की तलवार कहाँ है? अरे ये देखो, रखवाले की तलवार तो यहाँ पे बहुत बड़ी है। वाह, चलो ये रखवाला इससे इनको भगाने की कोशिश करेगा। चलो शीप, तुम उड़ जाओ, चलो तुम भी हट जाओ, चलो तुम भी हट जाओ। अरे वाह, इसने तो सारे ही एनिमल्स को नीचे गिरा दिया। अब इनको इस जगह से हटाना पड़ेगा। चलो रखवाले, तुम्हें एक गाड़ी लेके आनी पड़ेगी। चलो देखते हैं कौन सी गाड़ी लेके आओगे। क्या तुम स्कूटर से इनको हटा पाओगे? अरे नहीं, कोई हमें डंपर की जरूरत पड़ेगी। ऑटो से भी ये काम नहीं हो पाएगा। अरे वाह, ये देखो, ये है डंपर। इससे रखवाला इन एनिमल्स को हटा पाएगा। चलो इस डंपर को लेके चलते हैं। ये देखो, हमारा रखवाला तो डंपर के ऊपर अच्छे से बैठ गया है। चलो इसको लेके चलते हैं। अरे ये क्या, ये तो पहले ही उल्टा पुल्टा हो गया है। रखवाले चलो, फटाफट से इन एनिमल को हटाना होगा। चलो पहले हम इस वाइट शीप को हटाते हैं, लेकिन उससे पहले इस डंपर को सीधा कर लेते हैं। अरे वाह, चलो वाइट शीप, तुम इस पे आ जाओ। चलो अब तुमको सही जगह लेके चलता हूँ। चलो अब यहाँ पे उतर जाओ। अरे वाह, ये रखवाला तो बहुत अच्छा काम कर रहा है। चलो फटाफट से हॉर्स को हटाते हैं। चलो हॉर्स, तुम भी इसके ऊपर आ जाओ। वाह, चलो चलो चलो, ये देखो, इसको यहाँ पे उतार दो। अरे वाह, चलो वापस से। अभी सभी एनिमल्स को हमें इसी तरह लेके जाना पड़ेगा ताकि चिंकू और चिंटू आराम से खेल पाए। चलो अभी इस हॉर्स को भी हम ले चलते हैं। अरे वाह, ये देखो, इसको भी इसने ऐसे रख लिया है। चलो चलो चलो, फटाफट से इसको उतार दो। अरे वाह, अब ये 3 एनिमल रह गए हैं। क्या ये तुम रखवाले कर पाओगे? अरे वाह, रखवाला कह रहा है हाँ मैं कर पाऊंगा। चलो फटाफट से इन एनिमल को भी इसके ऊपर रख देते हैं। अरे वाह, इस बार तो इसने तीनों एनिमल एक साथ उठा लिए हैं। ये रखवाला तो बहुत ताकतवर लग रहा है। चलो रखवाले, इन्हें ले चलो, इनकी सही जगह पे उतार दो। अरे वाह, ये देखो, इसने सारे एनिमल्स को यहाँ पे उतार दिया। रखवाले ने बहुत अच्छा काम किया। अरे वाह, अरे वाह, अरे वाह। चलो रखवाले, तुमने अच्छा काम किया। अब तुम्हारे रेस्ट करने का समय हो चुका है। चलो बूम, चलो रखवाले, तुम अपने घर के ऊपर जाके बैठ जाओ। अरे वाह, चलो अब चिंटू और चिंकी मजे से खेल पाएंगे। वाह, चिंटू चिंकी तो अब अपने मम्मी पापा के पास जा रहे हैं और बताते हैं कि कैसे उन पे एनिमल्स ने हमला किया। क्या बच्चों, तुम्हारे ऊपर एनिमल्स ने हमला किया? हाँ जी पापा, हम पे हमला हुआ है एनिमल्स का। अरे रुको यार, उनको भूख लगी होगी, वो तुमसे खाना मांगने आए होंगे। नहीं पापा, वो तो हमारे पीछे आ गए थे, रखवाले ने बचाया है। नहीं, वो तो खाना खाना चाहते होंगे। चलो उनके लिए खाना लेके चलते हैं। तो यहाँ पे चिंटू के पापा कह रहे हैं उनको भूख लगी थी, वो आपको मारने नहीं आए थे। चलो उनके लिए खाना ले चलते हैं। हम उनके लिए क्या लेके चले, चलो बताते हैं। हमें उनके लिए फ्रूट्स लेके जाने पड़ेंगे। चलो आओ, दिखाता हूँ कहाँ पे हैं फ्रूट्स। देखो कितने सारे फ्रूट्स हैं, ये सारे हम एनिमल को खिलाएंगे आज। चलो फटाफट से लेके चलते हैं। ये है हमारा सबसे पहला फ्रूट, ये है एप्पल। अरे वाह, चलो ये देखो, ये तो बहुत मस्त है, इसको रख लेते हैं। आधे ये लेमन। अरे वाह, चिंटू के पापा के पास तो ये लेमन है। चलो इसको भी लेके चलते हैं। और उसके बाद ये है बनाना, ये भी एनिमल्स को बहुत पसंद आएगा। चलो इस बनाना को भी ले चलते हैं। अरे वाह, चलो देखते हैं आगे क्या है। ये है एक वाटरमेलन। अरे वाह, इसको भी हम फटाफट से लेके चलते हैं। ये इसके बाद देखते हैं कौन सा फ्रूट है। अरे ये क्या, ये तो है ऑरेंज। वाह, ये तो बहुत मस्त है। चलो इसको भी लेके चलते हैं। हमारे पास बहुत सारे फ्रूट्स हो चुके हैं, अब हमें इन्हें एनिमल को खिलाना पड़ेगा। ये देखो, हमारे सारे एनिमल यहाँ पे खाना का इंतजार कर रहे हैं और यहाँ पे चिंटू और चिंकी आके बैठ गए हैं ताकि इनको खाना दे पाए। इससे पहले हमें इनको प्लेट देनी पड़ेगी। चलो इन एनिमल को प्लेट दे देते हैं। अरे वाह, चलो अब ये वाले एनिमल को भी प्लेट दे देते हैं। अरे वाह, चलो इसके बाद ये वाले एनिमल को भी प्लेट दे देते हैं और ये वाली प्लेट इसको दे देते हैं। अरे वाह, अभी सारे एनिमल अच्छे से खाना खा पाएंगे। चलो इस चाकू की मदद से इन सभी फ्रूट्स को काटते हैं। सबसे पहले हम काटने वाले हैं इस एप्पल को। अरे वाह, चलो इसको ऐसे रख के हम काट देते हैं।
अरे वाह, ये देखो एप्पल तो हमने कट कर दिया है, इसको यहाँ से हम यहाँ पे रखेंगे। इसके बाद कौन सा फ्रूट कट करें? 1 2 3, ये वाला फ्रूट कट करते हैं। चलो फटाफट से इसको भी यहाँ से कट कर लेते हैं। अरे वाह, ये देखो ये तो बहुत ही रेड रेड है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। चलो इसको एनिमल को दे देते हैं। ये लो शीप, तुम ये खा लो, और ये हॉर्स ये वाला खा लेगा। अरे वाह, चलो इस एप्पल को भी दे देते हैं। अरे वाह, और ये वाला ये शीप खा लेगी, और ये वाला ये काऊ खा लेगी। अरे वाह, अब हम कट करेंगे ये लेमन को। अरे वाह, चलो फटाफट से इसको कट करते हैं। कट करो कट करो। अरे ये तो बहुत मुश्किल है, ये तो कट ही नहीं पा रहा है। अरे वाह, ये देखो ये भी कट कर दिया है, और ये भी बहुत टेस्टी लग रहा है। चलो इसे इस हॉर्स को दे देते हैं, और चलो इस काऊ को दे देते हैं। अरे वाह, हमारे पास तो 2 फ्रूट बच गए, इसको हम बाद में कट करेंगे। अरे वाह, चलो फटाफट से इन एनिमल्स को खाना खिलाते हैं। एनिमल्स तुम खाना खाओ। अरे वाह, खा लो जल्दी जल्दी से फटाफट से। इन दोनों एनिमल्स ने तो अपना खाना फिनिश कर लिया। वाह, इनका पेट भर चुका है। चलो हॉर्स और काओ, तुम भी अपना खाना खाओ। वाह, फटाफट से। अरे वाह, इन्होंने भी अपना खाना खा लिया है। वाह, चलो अब इनको भी खिलाते हैं, फटाफट से तुम भी खा लो। अरे वाह, अरे वाह, इन्होंने भी अपना खाना खा लिया है। वाह, अब लगता है इन सभी एनिमल्स के पेट भर चुके हैं। अब चलो इन एनिमल्स को अपनी सही जगह रख के आते हैं। चलो शीप, तुम यहाँ पे जाओ। चलो तुम भी ब्लैक शीप यहाँ पे आ जाओ। और ये देखो ये है काव। वाह, ये हॉर्स, इसको भी यहाँ रख देते हैं, और इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अरे वाह, और ये देखो ये है वाइट हॉर्स, ये है काव, इसको भी यहाँ पे रख देते हैं, और यहाँ पे रख देते हैं। चलो फटाफट से इनकी प्लेट्स को हटा देते हैं, क्योंकि इन्होंने खाना खा लिया है। अरे वाह, चलो ये देखो हमने सारी प्लेट्स को हटा दिया है। वाह, चिंटू और चिंकी को खाना खिला के बहुत मज़ा आया। अब ये भी सोने जा रहे हैं। चलो बाय, गुड नाइट। ये देखो चिंटू और चिंकी दोनों ही अपने घर में जाके सो रहे हैं। बाय, गुड नाइट।